हम बात करेंगे नवजात शिशु को सर्दी और खांसी होने पे क्या करना चाहिए। नंबर 1, कुछ तुलसी के पत्ते लीजिए, उनका रस निकाल के शहद के साथ बच्चे को देने से सर्दी और खांसी की समस्या दूर हो जाती है। नंबर 2, जायफल को सरसों के तेल के साथ पीस के बच्चे के पैर, हाथ और चेस्ट में मसाज करने से सर्दी खांसी की समस्या भी दूर होती है। नंबर 3, सरसों के तेल पे लहसुन को अच्छे से गर्म करके इससे मसाज करने से भी सर्दी और खांसी में बच्चों को बहुत ही आराम मिलता है। नंबर 4, अजवाइन का सेंक। आप चारकोल को जलाकर अजवाइन को उसके ऊपर में देके उसके धुआं से सेंक लगाने से भी सर्दी और खांसी की समस्या बहुत दूर होती है। ये घरेलू उपाय हैं, इससे कोई नुकसान नहीं होता है। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कर सकती हैं। इससे सर्दी और खांसी में बच्चों को बहुत ही आराम मिलता है।